हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों आज मैं आपको सबसे बड़ी लौकी दिखाऊंगी जो कि इस सीज़न में हमारे यहाँ बहुत ही बड़ी बड़ी लौकी हो रही है और आप इस वीडियो के माध्यम से ज़रूर देखेंगे। ये देखिए दोस्तों, बट अगर आप चैनल पे मेरे नए आए हैं तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी सारे लोग देख सकें। और इतनी बड़ी ये लौकी भी और बड़ी होती है और बहुत सारे थे, मैंने तो यहाँ से 2 लाए भी थे। और ये मेरे छोटे से मेरा जो गांव है वहाँ का ये व्यूज़ है। वहाँ पे ये लगी हुई है लौकी जो कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं और बहुत बड़ी बड़ी लौकी थी। मैं तो देख के दंग रह गई और जल्द ही मैं भी इसे अपने गार्डन में लगाऊंगी इसके बीज से, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि मैं सारे प्लांट्स बीज और कटिंग से लगाती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने भी बोल दिया है कि इसका बीज मुझे चाहिए और इसका बीज मैं लेके आऊँगी और जल्द ही अपने गार्डन में इसके बीज से ग्रोथ की हुई लौकी का प्लांट्स आपको ज़रूर दिखाऊंगी। तो दोस्तों प्लीज़ बेल को ऑल पे कर लीजिए ताकि आने वाली हर नोटिफिकेशन आपको हमेशा सबसे पहले मिलती रहे। आगे और भी विंटर के फ्लावर्स की वीडियोस है और ढेर सारे कुछ व्यूज़ है, कुछ नज़ारे हैं अच्छे अच्छे हमारे गांव के। तो प्लीज़ पूरी वीडियो में बने रहिएगा और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को बिना लाइक किए मत जाइएगा, ज़रूर लाइक करिएगा, इस वीडियो को सब्सक्राइब करिएगा और आप बताइएगा कि आप ये जो वीडियोस है ये आपने किस जगह से देख रहे हैं और आपका गांव कहाँ है, ज़रूर कमेंट में मेंशन करें। देखिए बहुत ही अच्छा इसमें ग्रोथ हुआ था दोस्तों, बहुत ही बढ़िया। और मिट्टी इतनी अच्छी है कि जिसकी वजह से इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। ये देख सकते हैं आप इस वीडियो में, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को लाइक कर लें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए प्लांट्स के बारे में जानने के लिए। तब तक के लिए आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधे राधे।